हेलो गाइस, आज हम आपको बताने जा रहे हैं क्या करें अगर आपको हल्का बुखार या खांसी आए। अगर आपको हल्का बुखार या खांसी महसूस होती है तो आप अपने परिवार के लोगों से थोड़ी दूरी बना लें, घर में मास्क पहनकर रहें, डॉक्टर से संपर्क करें और साथ ही इस स्थिति में आपको कोरोना टेस्ट भी करवाना चाहिए ताकि अगर कोरोना हो तो समय से उसका पता चल सके और उसका सही समय पर इलाज किया जा सके। कोरोना के प्रति खुद भी जागरूक हों और दूसरों को भी जागरूक करें। ऐसी ही वीडियोस पाने के लिए वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।